हाय गाइस, सब कैसे होंगे। आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज मैं आपको पोहे का टिक्की बनाना बताऊंगी जो कि खाने में बहुत लाजवाब लगता है। मैंने यहाँ पहले पोहे को धो लिया। 3 से 4 चम्मच बेसन, मिर्चा, अदरक, लहसुन कूट के हमने डाल दिया और जीरा, घर के सारे मसाले हमने डाल दिया। स्वाद अनुसार नमक डालने के बाद अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद फिर बीच में डाल देंगे हम चीज़ डालने के बाद अच्छी तरह से हम दबा देंगे। मैंने पहले ही गैस पर रख दिया था तवा और उसमें हल्का तेल डाल दिया था। तेल गर्म हो चुका था। अब सारे टिक्की को हम रख देंगे, अगल बगल करके अच्छी तरह से पका लेंगे तो हमारा झटपट बस 10 मिनट में नाश्ता रेडी हो जाएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर, एक प्यारा सा कमेंट करिएगा कि हमारा वीडियो आपको कैसा लग रहा है। आप वीडियो देखते हो लेकिन लाइक और सब्सक्राइब नहीं करते तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर देना, एक प्यारा सा कमेंट कर देना। बोलने में कोई गलती हो तो माफ़ करिएगा। धन्यवाद। प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। थैंक यू। बाय बाय।